तो दोस्तों मैंने ये पार्सल मंगाया था एप्पल के एथोराइज स्टोर जो कि है मुंबई में बीकेसी में है। तो उधर से मैंने ये मंगाया था और इसके अंदर का गैजेट देख के आप काफ़ी हैरान हो जाएंगे क्योंकि अरे देवा इतने छोटे से गैजेट के लिए इतना बड़ा पैकेज क्यों, ऐसा आपका सवाल होगा। और देखते हैं इसके पैकेज में हमें मिलता है ये गैजेट। तो ये गैजेट है टाइप सी टू 3.5 mm हेडफोन जैक जो कि मैं अपने आईपैड में इस्तेमाल करने वाला हूँ। और इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस काफ़ी तगड़ा था। आप अपने एप्पल के फ़ोन्स का अनबॉक्सिंग करते हैं वैसे ही इसका स्ट्रिप निकाल के ये अनबॉक्सिंग होता है। तो इधर एप्पल वालों ने काफ़ी अच्छी तरीके से मैनेज किया है डिटेल्स को। और आप ये देख सकते हैं ये 3.5 mm जैक एडाप्टर है। और दोस्तों ये 3 इंच के पिन के लिए इन्होंने इतना बड़ा पैकेजिंग करा था। और इस 3 इंच के पिन का प्राइस आपको सुन के हैरानी होगी दोस्तों, ये इसका कीमत है 900 रुपये। अरे मुझे चक्कर आने लग गया। और इतने छोटे से पिन का प्राइस 900 रुपये है, मतलब इसका क्वालिटी भी बहुत ही तगड़ा है। ऐसे और वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब